हेलो दोस्तों, आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आ गई हूँ। आप देख सकते हैं मैं केवीएस की ऑफिशियल साइट पर हूँ और ये मैंने रिज़ल्ट का ही पेज जो है ओपन किया हुआ है। जी हाँ, जैसे कि मैंने बताया था वैसे ही हुआ। मैंने आपको जो है इससे पहले जो वीडियो बनाई थी, आपको याद होगा, मैंने जो है आंसर की पर वीडियो बनाई थी। आपको पता है केवीएस जो नॉन टीचिंग पोस्ट है जिसमें आपकी जेएसए, स्टेनो, लाइब्रेरियन, एएसओ और एसएसए इनके एग्ज़ाम जो है 1 मार्च से लेकर 16 मार्च तक जो है कंडक्ट हुए थे। तो इनकी जो है आंसर की जो है मैंने अपडेट दी थी कि इनकी आंसर की जो है इस दिन आएगी। तो उससे जो है नेक्स्ट डे ही आपकी जो है आंसर की जो है रिलीज़ हो गई थी। ठीक है, तो मेरी न्यूज़ जो है चैनल पर ऑथेंटिक ही दी जाती है। एक दिन ही बस या 2 दिन ही मुश्किल से आगे पीछे हो पाता है। ऐसा नहीं है कि बता आ रही हूँ और निकलेगा एक एक महीने बाद, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आप मेरे चैनल जो है विजिट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। ठीक है, अब जो है आप जो है टाइपिंग की जो है तैयारी शुरू कर दीजिए। आपका जो टाइपिंग की आपको पता ही होगी 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और हिंदी में जो है 30 वर्ड पर मिनट आपको जो है करनी होगी। तो गाइज़, आप चैनल को प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि वीडियो जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और आगे भी आपको अपडेट जो है मिलती रहेंगी। तो गाइज़ चलिए मैं आपके इस जेएसए यानी कि नॉन टीचिंग पोस्ट के रिज़ल्ट की बात कर लेती हूँ। तो 1 वीक पहले आपकी आंसर की जो है आउट हो गई है और अब जो रिवाइज्ड आंसर की का जो है वेट कर रहे हैं। तो मैं आपको एक चीज़ जो है बता देती हूँ कि आपका जो है रिज़ल्ट आएगा गाइज़। ये जो है पहले जो है आपका रिज़ल्ट आएगा, ज़रूरी नहीं है आपकी जो है रिवाइज्ड आंसर की जो है यहाँ पे जो है अपलोड की जाए, क्योंकि बहुत कम स्टूडेंटों ने जो है ऑब्जेक्शन जो है रेज़ किए हैं। तो जब ऑब्जेक्शन कम रेज़ किए गए हैं, यानी कि डाले गए हैं, विपत्ति जो उठाई गई है, कम पर उठाई गई है आपत्ति, तो आंसर की जो है रिवाइज्ड आंसर की जो है इस ऑफिशियल साइट पर जो है डाउनलोड नहीं आएगी, सीधा जो है रिज़ल्ट आएगा। अब ये रिज़ल्ट जो है आपका अप्रैल का फर्स्ट वीक में यानी कि 7 अप्रैल तक जो है आपका ये रिज़ल्ट जो है आउट हो लेगा। ठीक है, ठीक है। और यदि रिवाइज्ड आंसर की है कि जो नंबर है, आप चिंता ना करें, वो आपके इसी रिज़ल्ट में जो है ऐड होकर जो है गाइस आ जाएंगे। ठीक है, और अब मैं टाइपिंग की बात करूँ, टाइपिंग एग्ज़ाम कब होगा, तो ये आपका 1 मंथ बाद यानी कि मई में जो है आपका टाइपिंग एग्ज़ाम होगा। आप ये मान सकते हो कि 15 मई तक आपका जो है टाइपिंग एग्ज़ाम जो है हो लेगा। तो जेएसए वालों या स्टेनो वालों टाइपिंग में जो है ज़ोरों शोरों से जो है जुट जाइए, क्योंकि टाइम बहुत कम है। आंसर की आपने चेक कर ली होगी और एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर भी मैंने वीडियो बनाई थी कि यूआर की कितनी रहेगी, ओबीसी की कितनी रहेगी, एससी की कितनी रहेगी, एसटी की कितनी रहेगी। यदि रिवाइज्ड आंसर की आती है तो 5 या 10 नंबर ही ऊपर नीचे जो है होगा, ज़्यादा नंबरों का जो है फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अगर आपके नंबर जो है इसके आसपास बन रहे हैं जेएसए वालों के, तो आप जो है तैयारी जो है जुट जाइए, क्योंकि मैंने इस पर अलग वीडियो बना रखी है कट ऑफ पर। आप उस वीडियो को जो है देख लेना, इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो जो है ज़्यादा जो है लॉन्ग हो जाएगी। अभी के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच दिस वीडियो।